हेलो एवरीवन, वेलकम टू नामदेव अकेडमी। तो फ्रेंड्स, आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा ये रहेगा ह्यूमन डिसीज यानी कि मानव रोग। और इससे रिलेटेड जो जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, वो सारे क्वेश्चंस यहाँ पे कवर किए गए हैं। तो गाइस, वीडियो को स्टार्टिंग से लेके लास्ट तक देखिएगा ताकि आपका कोई भी क्वेश्चन मिस ना हो पाए। क्योंकि देखिए, यहाँ से ये इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि पूरे चांस बनते हैं 1 से 2 क्वेश्चन पूछे जाने के। तो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज का ये सेशन और देखते हैं किस किस तरह के क्वेश्चंस को यहाँ पे कवर किया गया है। तो फ्रेंड्स देखिए, जैसा कि मैंने आपको बताया कि आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ह्यूमन डिसीज, मानव रोगों के बारे में यहाँ पे बात करेंगे। और यहाँ पे देखिए, क्वेश्चंस को हम करें इससे पहले यहाँ पे देख लेते हैं कि भाई जैसे बैक्टीरिया हो गया, वायरस हो गया, प्रोटोजोआ हो गया, इनसे जो जो रोग होते हैं ना, उनको हम ट्रिक से देख लेते हैं एक बार। और उसके बाद यहाँ पे काफ़ी सारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रखे हैं। नियर अबाउट 50 क्वेश्चंस यहाँ पे मैंने लिए हैं, तो उनको कर लेंगे ताकि यहाँ पे जो भी क्वेश्चन मतलब कि किसी एग्जाम में अगर क्वेश्चन आ जाता है इस टॉपिक से तो आप इजीली कर पाओ। तो चलो देखते हैं। देखिए, बैक्टीरिया के कारण कौन कौन से रोग होते हैं वो आपको पता होना चाहिए। कई बार ही सिंपली क्वेश्चन क्या पूछ लिया जाता है, जैसे किसी भी रोग का नाम दे देते हैं। फॉर एग्जाम्पल दे दिया हैजा और पूछ लिया कि किसके कारण होता है। तो अगर आपको ट्रिक याद है तो आप आंसर इजीली कर दोगे कि बैक्टीरिया के कारण होता है। तो देखो, यहाँ पे बैक्टीरिया यानी कि जीवाणु, इसके कारण जो जो रोग होते हैं इनको याद करने की काफी आसान ट्रिक है। और हमारी ट्रिक क्या है? टीकू सीडी में बनी पटाखा। अब देखो कैसे याद रखना है कि टीकू, जैसे किसी भी चीज का नाम मान लो कि टीकू जो है वो सीडी में क्या बनी? पटाखा बनी। बस इस तरह से याद रखना है, टीकू सीडी में बनी पटाखा। अब यहाँ पे देखो, टी से क्या है? टी से है टिटनेस और टीबी, है ना। और कू से कुष्ठ रोग। फिर टीकू सीडी में, तो सी से क्या हो रहा है? सी से हो रहा है सिफिलिस। डी से डिप्थीरिया। में से मेनिंजाइटिस। फिर बै बनी, तो बै से हो रहा है बाट्यूलिज्म यानी कि भोजन विषाक्तता। नी से हो रहा है निमोनिया। है से बनी है पटाखा, है ना। तो है से हैजा, पै से प्लेग, और टा से टाइफाइड, और का से काली। तो देखो, यहाँ पे मैंने चीजें बता दी हैं। ये जो ट्रिक है इससे देखो इतने सारे रोग याद हो चुके हैं आपको, है ना। और ये सारे रोग किसके कारण होते हैं? बैक्टीरिया के कारण होते हैं। इसी तरह से यहाँ पे देखिए, जो कवक यानी कि जो फंगस के कारण जो रोग होते हैं उनको याद करने की ट्रिक बहुत ही आसान ट्रिक है। क्या है? गंजा दामाद खाए फ्रूट। क्या है ट्रिक हमारी? गंजा दामाद खाए फ्रूट। तो यहाँ पे गंजा, तो गंजा से क्या बना? गंजापन रोग, है ना। दामाद से बना दमा, दै से बना दाद, और खाए, तो खाए में खा से बना खाज रोग, और फ्रूट से बना एथलीट फुट, हाथी पांव रोग। ठीक है, तो ये हमने देखे, ये रोग हैं जो कि कवक से होते हैं, फंगस से होते हैं। और दूसरे यहाँ पे अब देखिए, प्रोटोजोआ के कारण जो रोग होते हैं उनको याद करने की ट्रिक देखिए, कितनी आसान ट्रिक है, बहुत इजीली याद होगी। देखो क्या है ट्रिक, जो प्रोटोजोआ के कारण जो रोग होते हैं उनकी ट्रिक है कि पापा काम पे सोते हैं। क्या है ट्रिक? पापा काम पे सोते हैं। तो ये है हमारी ट्रिक। अब जिसमें देखिए पापा, तो पापा से क्या हो गया? पायरिया। क्या हो गया? पायरिया रोग। फिर काम में का से हो गया कालाजार। मैं से हो गया मलेरिया। पे से हो गया पेचिस। फिर सोते से क्या हो गया? सोने की बीमारी, है ना। तो ये भी आपने देख लिया। और ये सारी बीमारी किसके कारण होती है? प्रोटोजोआ के कारण होती है। नेक्स्ट, यहाँ जो वायरस विषाणु के कारण जो बीमारियां होती है उसको याद करने की ट्रिक यहाँ पे देखिए। क्या है ट्रिक? रेखा हमें हिट करके पीछे छोड़ गई। अब यहाँ पे देखो, पीछे को पोइचे लिखा है ना, तो पोइचे छोड़ गई यानी कि पीछे छोड़ गई। क्या हुआ कि भाई रेखा किसी भी एग्जाम में हमें हिट करके पोइचे यानी पीछे छोड़ गई। ये आपको बस ये ट्रिक याद रखनी है। तो रेखा में रे से क्या हो गया? रेबीज। खा से हो गया खसरा रोग। है हमें, है ना, तो हमें में है से क्या बन गया? हर्पिस। में से मेनिंजाई, और ही से हेपेटाइटिस, टे से ट्रैकोमा। ये देखा, इस वाली स्लाइड में इतना ही, आगे और देखेंगे हम। तो यहाँ पे एक और चीज आपको याद रखनी है कि जो रेबीज रोग है इसे तंत्रिका तंत्र प्रभावित होता है। खसरा से संपूर्ण शरीर प्रभावित होता है। हिपेटाइटिस से यकृत यानी कि लीवर है ये जो प्रभावित होता है। और ट्रैकोमा से जो कॉर्निया है, आंख की कोर्निया, ये प्रभावित होती है। अब यहाँ पे देखो कहाँ तक हमने देख लिया? हिट, है ना, हिट तक देख लिया। अब यहाँ पे ये आगे इनकी देखते हैं इससे क्या क्या रोग बन रहे हैं। तो करके पीछे छोड़ गई पोइचे, है ना। तो पोइचे, पो से पोलियो, ए से एड्स, चे से चेचक, छोड़ गई तो छो से छोटी माता,
ड से हो गया डेंगू रोग, डेंगू ज्वर, और गई तो गै से गलसोत, और ई से इन्फ्लुएंजा। अब ये किस किस पार्ट को प्रभावित करते हैं वो आप यहाँ पे देख सकते हो। तो गाइस देखिए यहाँ पे, अब देखिए यहाँ पे मनुष्य में होने वाले जो अनुवांशिकी रोग है इसको याद करने की ट्रिक, बहुत ही आसान सी ट्रिक है। और यहाँ पे मैंने ट्रिक ली है कि वही क्लिप वही डॉट। क्या है, क्या मैंने बोला कि वही क्लिप वही डॉट, बस इतनी सी ट्रिक है। तो वही में वैसे क्या हो गया, वर्णांधता, और ही से हो गया हीमोफीलिया, फिर है कली। तो क्लिप, क्लिप में कली से हो गया क्लिनफेल्टर, प से हो गया पटाउ सिंड्रोम, डा से हो गया डाउन सिंड्रोम, और टे से हो गया टर्नर सिंड्रोम। ये सारी जो डिजीज है ये किसके कारण होती है, ये अनुवांशिकी रोग है ना, जेनेटिक डिजीज है ये। तो ये देख लिया। अब बारी है क्वेश्चंस की। तो गाइस यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है कि विटामिन ए की कमी से कौन सी बीमारी होती है। तो विटामिन ए की कमी से नाइट ब्लाइंडनेस, तो आंसर हो जाएगा रतौंधी, यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अब बात हो गई है विटामिन ए की। तो विटामिन ए का यहाँ पे आपको पता होना चाहिए केमिकल नेम क्या है। इसका केमिकल नेम है रेटेनॉल, आपको याद रखना है। और इसकी कमी से क्या रोग होता है, रतौंधी। और इसका जो बेस्ट सोर्स है वो है गाजर। तो यहाँ पे देखिए, अब नाइट ब्लाइंडनेस कैसा रोग होता है। तो गाइस नाइट ब्लाइंडनेस एक ऐसा रोग है रतौंधी, जिससे हमें क्या होता है कि दिन में तो स्पष्ट दिखता है, लेकिन जैसे ही अंधेरा होता है, रात होती है, और हमें एकदम देखना बंद हो जाता है। तो यहाँ पे देखो, इससे रिलेटेड जो भी है वो चीजें जो मैंने बताई है वही चीजें यहाँ पे ली हुई हैं। चलो नेक्स्ट है कि जो टीबी रोग है ये बताना है कि मानव शरीर के किस भाग को प्रभावित करता है। तो टीबी रोग फेफड़ों को प्रभावित करता है। तो यहाँ पे जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, फेफड़े। यहाँ पे देखिए 6 रोग, यानी कि जो टीबी रोग होता है ये मैंने बताया मानव के जो फेफड़े होते हैं इनको प्रभावित करता है। और जो ये रोग होता है टीबी रोग, ये माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस नाम का एक जीवाणु होता है जिसके कारण होता है, यानी कि बैक्टीरिया के कारण होता है ये। नेक्स्ट यहाँ पे निम्नलिखित में से किसकी कमी से दांत की बीमारी होती है। तो दांत की बीमारी होती है फ्लोरीन की कमी से। तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन ए, फ्लोरीन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। फ्लोरीन की कमी से दांतों की बीमारी हो जाती है, ये मैंने बता दिया। और पानी जो है, पानी में जैसे ये जो तत्व है फ्लोरीन, ये अधिक मात्रा में होता है, तो इससे फ्लोरोसिस नामक बीमारी हो जाती है। अगला क्वेश्चन है कि बर्ड फ्लू जो है इसका हमें बताना है कि विषाणु, यानी कि विषाणु का मतलब वायरस, इसको निम्न में से निरूपित किया गया है। किससे निरूपित किया गया है। तो जो ये बर्ड फ्लू वायरस है इसको निरूपित किया गया है H5N1। तो याद रखना है H5N1, इसको किससे निरूपित किया गया है, जो ये बर्ड फ्लू ये वायरस है इसको। अब यहाँ पे देखिए बर्ड फ्लू का तो हमने देख लिया। अगर स्वाइन फ्लू वाला वायरस होता तो स्वाइन फ्लू वाले को H1N1 और बर्ड फ्लू वाले को H5N1, है ना। सारी चीजें यहाँ पे क्लियर हो चुकी हैं। और जो बर्ड फ्लू है ये एक प्रकार का क्या है, विषाणु जनित रोग है। विषाणु जनित यानी वायरस से होने वाली ये बीमारी है, जो कि किस में होती है, मुर्गियों में होती है। नेक्स्ट है यहाँ पे कि कौन सा अंग है जो कि दोषपूर्ण कार्य करने में मधुमेह, यानी कि जो डायबिटीज रोग है ये हो जाता है। तो भाई ये बताना है कि कौन से अंग के दोषपूर्ण कार्य करने से ये डायबिटीज रोग होती है। अग्नाशय के दोषपूर्ण कार्य करने से ये रोग होता है डायबिटीज। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अग्नाशय। कैसे होता है कि जो मधुमेह रोग जो है वो जो पैनक्रियास जो होता है, अग्नाशय जो होता है, इसके खराब होने से होता है। तो इस रोग में होता क्या है कि अग्नाशय की जो कोशिकाएं जो होती है ना, वो पर्याप्त मात्रा में इंसुलिन हार्मोन है उसका निर्माण नहीं कर पाती है, और इसी के कारण ये होता है डायबिटीज, इंसुलिन की कमी से होता है। ठीक है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किस रोग का संबंध गंभीर रूप से सोच एवं यादाश्त के खोने से है। तो ये बताना है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन की बात करते हैं। तो इस क्वेश्चन का हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा, यहाँ पे देखिए ऑप्शंस आपके सामने हैं, और इन ऑप्शंस में से अगर हम बात करते हैं तो हमारा आंसर हो जाएगा अल्जाइमर। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा अल्जाइमर। अब इसमें होता क्या है ना, देखो अल्जाइमर में होता क्या है कि जो यादाश्त है ना वो खो जाती है, मतलब कुछ भी याद नहीं रहता है इस तरह से करके। और अगर नॉर्मली मैं बात करूं तो जो वृद्ध लोग होते हैं, बूढ़े लोग होते हैं, उनमें अक्सर ये होता है। तो वृद्ध में भी मतलब कि एग्जैक्टली बात करें तो जैसे 48 से लेके और 65 की जो एज होती है इसमें ये रोग होता है अल्जाइमर। तो ये मैंने बता दिया कि मनुष्य की जो याद रखने की क्षमता है ना ये इसमें कम हो जाती है। चलो
अगला क्वेश्चन है कि टाइफाइड से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है। तो ये टाइफाइड जब होता है तो आंत जो है वो प्रभावित होती है। बहुत बार पूछा गया ये क्वेश्चन है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आंत। अब यहाँ पे देखो टाइफाइड की बात करें तो ये बैक्टीरिया के कारण होता है, और जिस बैक्टीरिया के कारण होता है उस बैक्टीरिया का नाम भी यहाँ पे दिया गया है, जो साल्मोनेला टाइफी नाम का जो बैक्टीरिया होता है जिसके कारण से ये होता है टाइफाइड, है ना। और इससे प्रभावित क्या होता है ये बता ही दिया है। अगला क्वेश्चन है रिकेटस एक बीमारी है, रिकेटस का बताना है। तो गाइस रिकेटस हड्डियों की बीमारी है, तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन बी है, ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर आपसे पूछा जाए कि किस विटामिन की कमी के कारण होती है ये रिकेटस की बीमारी, तो ये होती है विटामिन डी की कमी के कारण। ध्यान दीजिए, विटामिन डी की कमी के कारण। अब विटामिन डी की बात हो गई तो विटामिन डी का केमिकल नेम है कैल्सीफेरोल, और विटामिन डी को विटामिन ऑफ सनशाइन भी कहते हैं। विटामिन डी का जो सबसे उत्तम सोर्स होता है वो आपको याद रखना है गाइस। सबसे उत्तम सोर्स होता है मछली के लीवर का तेल, पहले नंबर पे तो ये होता है, और दूसरे नंबर पे होता है सूरज की रोशनी, ठीक है। उसके बाद में दूध, अंडे वगैरह ये सब। और इसकी कमी से जो रोग होता है वो हम बता ही चुके हैं, रिकेटस रोग होता है जो कि एक मतलब कि हड्डियों की बीमारी है। चलो ये हमने देख लिया है। अब देखते हैं हम आगे क्वेश्चन देखते हैं। तो ये चीज देखो, इससे रिलेटेड फैक्ट्स भी यहाँ पे लिखे गए। अगला क्वेश्चन है कि बीसीजी का टीका है ये किस रोग के विरोध में लगाया जाता है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत बार पूछा गया है। तो ये 6 रोग के लिए लगाया गया है, मतलब कि 6 रोग के लिए लगाया जाता है इसको बीसीजी का टीका। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे। और बीसीजी, अब यहाँ पे बीसीजी की बात करें तो इसकी यहाँ पे देखो फुल फॉर्म भी लिखी है, बैसिलस कैलेमिटी यूरिन। इसका जो टीका है वो टीबी की रोकथाम के लिए लगाया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि निमोनिया किस सूक्ष्म जीव के कारण होता है, ये बताना है। यहाँ पे बात करें अगर निमोनिया की, तो ये होता है बैक्टीरिया के कारण होता है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, करेक्ट आंसर है बैक्टीरिया, है ना। अब यहाँ पे देखो निमोनिया है, ये जिस बैक्टीरिया के कारण होता है उस बैक्टीरिया का नाम यहाँ पे लिखा गया है, तो आप देख सकते हो। और इससे प्रभावित क्या होता है, तो इससे प्रभावित होते फेफड़े, प्रभावित होते लंग्स। अगला क्वेश्चन है कि किसके इलाज में कीमोथेरेपी का उपयोग किया जाता है। तो ये तो इजीली सबको पता होगा, आंसर हो जाएगा कैंसर के इलाज के लिए कीमोथेरेपी का उपयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन है कि मलेरिया रोग के किसे प्रभावित होता है, मलेरिया का पूछा है। तो यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा, इससे जो प्रभावित होता है प्लीहा, यहाँ पे राइट आंसर है ऑप्शन सी। अब यहाँ पे देखिए ये होता किसके कारण है। तो गाइस जो मलेरिया रोग की बात करें तो ये प्रोटोजोआ के कारण होता है। ध्यान दीजिए, प्रोटोजोआ के कारण। अब वो प्रोटोजोआ के कारण होता है, उस प्रोटोजोआ का नाम क्या है, तो उस प्रोटोजोआ का नाम है प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ। प्लाज्मोडियम नाम का प्रोटोजोआ है जिसके कारण से ये रोग होता है। और जो ये प्लाज्मोडियम है ना, ये किस कारण होता है, तो प्लाज्मोडियम नाम का जो प्रोटोजोआ है वो एनाफ्लीज मादा मच्छर है, इसके कारण से होता है। तो उम्मीद करती हूँ सारी चीजें यहाँ पे क्लियर हो चुकी होगी। तो चलो आगे देखते हैं। आगे हमारा क्वेश्चन है कि एमएमआर का जो टीका है ये किस बीमारी में दिया जाता है। तो काफी आसान क्वेश्चन है। तो यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा मीसल्स, मम्स और रूबेला। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन सी है, ये यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। मीसल्स का मतलब खसरा, और यहाँ पे जो मम्स है इसका मतलब गैसुआ, तो ये यहाँ पे गलसुआ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इनकी यहाँ पे जो हिंदी में भी लिखा हुआ है मीनिंग। अब देखिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन पोलियो का कारण है। तो पोलियो का कारण क्या है, एक वायरस। तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन बी, करेक्ट आंसर है, एक वायरस हमारा करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन है कि प्लाज्मोडियम जर्म है ये किसकी उत्पत्ति करते हैं। तो मलेरिया की, ये ऑलरेडी मैंने बता दिया है। अगला देखिए यहाँ पे क्वेश्चन, इससे रिलेटेड फैक्ट ऑलरेडी मैंने बता दिए है पूरे, तो आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो इसका। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसकी कमी से एनीमिया रोग होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस। तो एनीमिया रोग की बात करें तो आयरन की कमी से होता है। तो यहाँ पे जो आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन डी, करेक्ट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे एग्जैक्टली बात करें तो विटामिन B6 है, इसके कारण से एनीमिया रोग होता है ना। ये चीज मैंने बता दी है। और एनीमिया रोग का मतलब क्या होता है कि आयरन की कमी से होता है, यानी कि ब्लड की मतलब कि कमी होना एकदम से, मतलब कि इस तरह से करके। आगे क्वेश्चन कि विटामिन ई की कमी से कौन सा रोग होता है। तो गाइस विटामिन ई की कमी से जो रोग होता है वो होता है भांजपन और नपुंसकता। तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन डी, करेक्ट आंसर हो जाएगा जनन क्षमता की कमी, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा।
यहाँ देखिए एक चीज आपको याद रखनी है, बात किसकी हुई है, विटामिन ई की बात हुई है ना। तो विटामिन ई है, इसको एक और नाम से बोलते हैं, मतलब एक और नाम है इसका, विटामिन ब्यूटी के नाम से भी जानते हैं। कई बार पूछ लिया जाता है विटामिन ऑफ ब्यूटी है, ये किस विटामिन को कहा गया है, तो ये कहा गया है विटामिन ई को कहा गया है। और इसकी कमी से क्या रोग होता है ये मैं बता ही चुकी हूँ। और इसका जो इसका रासायनिक नाम होता है टोकोफेरोल। अगला क्वेश्चन है कि मायोपिया है, इसका तात्पर्य बताना है, तो इसका तात्पर्य होता है निकट दृष्टि दोष। अब ये निकट दृष्टि दोष है क्या, यहाँ देखिए। तो निकट दृष्टि दोष की बात करें तो इस दोष से पीड़ित जो व्यक्ति होते हैं वो निकट की यानी कि पास की जो वस्तुएं होते हैं ना उनको तो अच्छे से देख पाते हैं स्पष्ट, लेकिन उनको दूर की चीजें नहीं दिखाई देती। तो यही होता है निकट दृष्टि दोष। और इसके लिए जो लेंस यूज करते हैं वो करते हैं कॉन्केव लेंस। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किस विटामिन की कमी के कारण से मसूड़ों में रक्त आता है और दांत हिलने लगते हैं, तो ये होता है विटामिन सी की कमी के कारण। तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा विटामिन सी, करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब यहाँ विटामिन सी की बात करें तो इसका जो रासायनिक नाम है, केमिकल नेम, वो है एस्कर्बिक एसिड। और इसकी कमी से जो रोग होता है स्कर्वी रोग होता है, जिसमें क्या होता है कि मसूड़ों में रक्त आना और दांतों को हिलना, ये होता है ये स्कर्वी रोग। अब यहाँ पे इसका सबसे उत्तम सोर्स क्या है, आंवला, मतलब सबसे उत्तम आंवला है। वैसे तो जितने भी खट्टे फल होते हैं उन सभी में होता है विटामिन सी। अब देखिए अगला क्वेश्चन है कि मिनी माता रोग है, इसका बताना है किससे होता है, तो गाइस ये होता है पारा। आंसर होगा पारा, यहाँ पे मरकुरी, यहाँ पे राइट आंसर है ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है कि मानव नेत्र में दूरदृष्टि, अब निकट दृष्टि बताया था ना, तो इसी तरह से यहाँ पे दूरदृष्टि दोष की बात करें तो जस्ट उसका अपोजिट है। और ये इसको क्या कहा जाता है, हाइपरमेट्रोपिया। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन बी, करेक्ट आंसर हो जाएगा। और इसमें क्या होता है कि दूर की वस्तुएं तो स्पष्ट दिखाई देती है, लेकिन पास की जो वस्तु है ना वो स्पष्ट नहीं दिखाई देती, और इसके लिए यूज करते हैं कॉन्वेक्स लेंस। अगला क्वेश्चन है कि मानव शरीर में का कौन सा भाग है जिसमें पायरिया रोग होता है, तो पायरिया रोग होता है दांतों में। तो जो आंसर हो जाएगा दांत और मसूड़ा, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। और इसमें होता क्या है कि जो इस रोग के कारण दांत पीले हो जाते हैं, मसूड़ों में से खून निकलता है और मुंह से बदबू आती है। अगला क्वेश्चन है हीमोफीलिया एक अनुवांशिकी रोग है, इसका बताना है कि जिसका परिणाम क्या है, हीमोफीलिया का यहाँ पे पूछा है। तो गाइस यहाँ पे हमारा आंसर इस केस में हो जाएगा ऑप्शन जो डी है, ये यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा कि रक्त नहीं जमना, यानी रक्त का थक्का नहीं जमना। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे देखो, इससे रिलेटेड फैक्ट भी यहाँ पे दिए हुए हैं। अगला क्वेश्चन देखिए कि एथलीट फुट रोग है वो किससे होता है, तो ये होता है फंगस से होता है। तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा फंगस, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। और इससे क्या होता है कि इससे पैर की जो अंगुलियां है ना उसमें संक्रमण हो जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे कि निम्नलिखित में से किसकी कमी से घेंगा नामक रोग होता है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है। तो गाइस घेंगा नामक रोग होता है आयोडीन की कमी से। तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन सी, करेक्ट आंसर है आयोडीन की कमी से, है ना। और देखो इस रोग से होता क्या है कि गले में जो थायराइड ग्रंथि होती है ना उसमें आ जाता है सूजन आ जाता है। अगला क्वेश्चन है कि फाइलेरिया रोग है किससे उत्पन्न होता है, तो ये होता है कृमि से। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब इसमें होता क्या है कि जो फाइलेरिया परजीवी द्वारा होने वाला रोग है, जो कि धागे के समान दिखने वाले सूत्रकृमि जो होते हैं, राउंड वॉर्म्स होते हैं, इससे होता है। अगला क्वेश्चन है कि पीलिया रोग जो है वो किसके संक्रमण से होता है। गाइस यहाँ बात कर रहे हैं पीलिया की, तो जो पीलिया रोग है ये होता है यकृत, लीवर के संक्रमण के कारण होता है। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन सी, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है एलर्जी प्रतिक्रिया का जो कारण है ये रोग है, मतलब कि एलर्जी प्रतिक्रिया के कारण जो रोग उत्पन्न होता है उस रोग का हमें नाम बताना है। तो एलर्जी के कारण होता है दमा, आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, दमा यहाँ पे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अब यहाँ पे दमा यानी कि अस्थमा नामक जो रोग है वो एलर्जी प्रतिक्रिया के कारण उत्पन्न होता है, और ये नाक और जो श्वास नली है इसको क्या करता है, प्रभावित करता है। नेक्स्ट है सिल्फिस किससे होता है, सिल्फिस का यहाँ पे पूछा है। तो यहाँ पे सिल्फिस की बात करें तो ये होता है जीवाणु यानी कि बैक्टीरिया के कारण होता है। तो यहाँ पे जो हमारा आंसर हो जाएगा बैक्टीरिया, करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए, देखो इससे रिलेटेड फैक्ट्स भी यहाँ पे दिए हुए हैं जो तो आप देख सकते हो इनको। अगला क्वेश्चन है कि एपिडर्मिक रोग किससे संबंधित है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये स्किन से संबंधित है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, स्किन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अब यहाँ पे देखिए इससे होता क्या है कि जो एपिडर्मिक रोग है ये तो मैंने बता दिया, स्किन यानी कि त्वचा से संबंधित रोग है। और इस रोग में त्वचा संक्रमण होता है और त्वचा में जगह जगह चकत्ते बनने लगते हैं और त्वचा जो ऊतक नष्ट होने लगते हैं, इस तरह से करके आइए।
अगला क्वेश्चन है कि एलिसा जांच किस रोग की पहचान करती है, तो ये करती है एड्स की करती है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा एड्स। जो एचआईवी वायरस है इसकी जांच करने की ये एक प्रणाली है, इससे पता चलता है कि व्यक्ति एड्स से पीड़ित है या नहीं है। कैंसर अस्थि मज्जा के कौन से भाग को प्रभावित करता है, ये यहाँ पे पूछा गया है। तो कैंसर की बात करें तो किसको प्रभावित करता है, ल्यूकेमिया यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए, इससे रिलेटेड फैक्ट्स भी यहाँ पे देख सकते हो। इसमें क्या होता है, सामान्य तौर पर जो आरबीसी और डब्ल्यूबीसी का जो रेशियो होता है ना, वो होता है 600:1। लेकिन जब ये डब्ल्यूबीसी है, इसका अनुपात एकाएक अचानक से बढ़ने लग जाता है, तो जो रोग होता है ब्लड कैंसर का रोग हो जाता है। नेक्स्ट है, मानव में प्लाज्मोडियम का जो संक्रमण है ये क्या उत्पन्न करता है, तो ये बताया था मैंने, प्लाज्मोडियम मलेरिया, यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी। अब देखिए यहाँ पे ये इससे रिलेटेड सारी चीज मैं बता चुकी हूँ ऑलरेडी। अगला क्वेश्चन है कि विडाल टेस्ट का उपयोग है ये किस संभावना की जांच के लिए किया जाता है, तो ये किया जाता है टाइफाइड के लिए, तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है टाइफाइड। अगला क्वेश्चन है कि जो स्पाइंडिलाइटिस बीमारी जो है ये इसके बताना है कि भाई निम्नलिखित में से किसे प्रभावित करती है, तो इससे प्रभावित होती है मेरुदंड, तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए इससे रिलेटेड फैक्ट्स भी देख लीजिए। इस बीमारी में क्या होता है, रोगी ज्यादा समय तक बैठ नहीं पाता, मेरुदंड की जो हड्डियां हैं, हड्डियों के जो जोड़ होते हैं वो क्या हो जाते हैं, कमजोर हो जाते हैं। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से यहाँ पे बताना कि शरीर में निम्नलिखित में से किसकी अधिकता से हृदयघात यानी कि हार्ट अटैक है ये होता है, तो ये किसकी अधिकता से होता है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है इसके कारण होता है, तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा कोलेस्ट्रॉल। चलो नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट यहाँ पे है कि जो एस्टिगमेजिट्स एक बीमारी है, तो हमें बताना है कि जो ये एस्टिगमेजिट्स जो बीमारी है ये किसकी एक बीमारी है, तो ये है आंखों की बीमारी ये है, तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। अब यहाँ पे देखिए ये आंखों की बीमारी, इस रोग में क्या होता है, कॉर्निया और जो लेंस होता है ना इसकी वक्रता के दोषों के कारण होता है ये बीमारी, है ना, और इसमें क्या, इसे भेंगापन भी कहा जाता है इस बीमारी को। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा रोग ठीक नहीं किया जा सकता है, तो भाई जो कलर ब्लाइंडनेस वाला जो रोग है इसको ठीक नहीं किया जा सकता, तो आंसर हो जाएगा कलर ब्लाइंडनेस, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब इसमें क्या होता है, इसमें होता है कि जो एक रोगी होता है वो लाल रंग और हरे रंग में बिल्कुल भी उनको पहचान ही नहीं पाता, लाल रंग और हरे रंग को। नेक्स्ट है यहाँ पे कि पेचिस रोग के लिए उत्तरदायी प्रोटोजोआ है उसका नाम बताना है, तो ये एंट अमीबा आपको याद रखना है ऑप्शन ए। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट यहाँ पे है कि फाइलेरिया जिसे हाथी पांव भी कहा जाता है, तो इसमें क्या होता है ये बताना है। ऑप्शन ए पैरों में सूजन आ जाती है, बिल्कुल। फिर ऑप्शन बी यहाँ पे दे रखा है कि वृषण कोषों में सूजन आ जाती है, हाँ बिल्कुल। शरीर के अन्य भागों में सूजन आते हैं, बिल्कुल। तो यहाँ पे सारे ही सही है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये सारी चीजें होती है फाइलेरिया में। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट निम्न में से कौन सी बीमारी प्रोटोजोआ के कारण होती है, ऑप्शन ए मलेरिया, पायरिया, पेचिस या फिर उपरोक्त सभी, तो ये सारी बीमारी हैं ये होती है प्रोटोजोआ के कारण, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है कि टिटनिस रोग के कारण मनुष्य का कौन सा अंग प्रभावित होता है, तो टिटनिस के कारण जो तंत्रिका तंत्र है ये प्रभावित होता है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट है कि निम्न में से किसने सर्वप्रथम यह बताया था कि जो मलेरिया वाहक मच्छर होता है, तो ये किसने बताया था, ये बताया था लुईस पाश्चर ने, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी लुईस पाश्चर। नेक्स्ट है कुत्ते के काटने से होने वाला जो रेबीज रोग के टीके का जो विकास है ये किसने किया था, तो गाइस ये भी किसके द्वारा किया गया था, लुईस पाश्चर के द्वारा, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी लुईस पाश्चर। अगला क्वेश्चन कि निम्न में से कौन सी बीमारी हेलमिंथ्स के कारण होती है, तो यहाँ पे ऑप्शन ए दे रखा है अतिसार या फिर फाइलेरिया या फिर ए और बी दोनों या फिर उपरोक्त सभी, तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। ये दोनों बीमारी है ये होती है एल्मिंथन्स के कारण। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा कवक है जिसके कारण मनुष्यों में गंजेपन का रोग होता है, इस कवक का नाम बताना है, तो इसका नाम है टीनिया कैपिटिस, तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन ए, यहाँ पे करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है देखो यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया कि निम्न में से कौन सी बीमारी है जो कि फफूंद यानी कि फंगस कवक जो है इसके कारण होती है, ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए दमा, एथलीट फुट या फिर खाज या फिर उपरोक्त सभी, तो यहाँ पे ये सारी जो बीमारी है दमा, एथलीट फुट और खाज, ये तीनों ये जो सारी है ये सभी किसके कारण होती है, इसके फफूंद और फफूंद कह दे कवक कह दे इसके कारण होती है, तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन डी है, ये यहाँ पे करेक्ट आंसर है।
आज के इस सेशन में इतना ही रखते हैं। तो गाइस आज का अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ घंटी की चिन्ह को ज़रूर दबा लीजिएगा, जिससे आपको हर वीडियो की लेटेस्ट अपडेट मिलती रहेंगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।